हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू मिनी ब्लॉग। गाइस, मैं हूं आपका अपना ओही अमित और साथ में है बसंती। आज आया हूं एक रेस्टोरेंट में यहाँ पर मोमोज और कॉफ़ी ट्राई करने के लिए। गाइस, हमारी फ्राई मोमोज आ गई थी और सामने टेबल पर बच्चे भी मोमो एंजॉय कर रहे थे। इसके बाद हमारी कॉफ़ी भी आ गई, फिर मैंने कॉफ़ी एंजॉय की। इसके बाद रात का वक्त हो चुका था, हमें लगी जोरों की भूख, तो हम खाना खाने के लिए आ गए शाकाहारी होटल। हमारा ऑर्डर लेते ही भैया ने जो सब्जी में तड़का लगाया तो उसमें आग लग गई और दूसरी तरफ हमारी गर्मा गर्म नान रोटी बनना स्टार्ट हो गई। इस सब के बाद फाइनली हमने खाना एंजॉय किया। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।